नमस्ते। उज्जाई प्राणायाम के लिए मैं अभी सुखासन पर बैठा हूँ। ये बहुत सरल आसन है, सुखासन। सुखासन पर बैठकर गले को टाइट करके नाक से सांस अंदर लेना है, मुंह बंद रहेगा। देखिए, गले को टाइट करते हैं तो इस तरह का साउंड आता है। फिर से देखिएगा। यथासंभव गले को टाइट रख के सांस अंदर लेते हैं। जितनी सांस हम अंदर ले सकते हैं उतनी देर तक सांस लीजिएगा। उसके बाद में धीरे से अपने राइट नॉस्ट्रिल को क्लोज करके लेफ्ट नॉस्ट्रिल से सांस धीरे धीरे बाहर छोड़ दीजिएगा। उज्जाई प्राणायाम गले की एक्सरसाइज के लिए, गले के संक्रमण के लिए, टॉन्सिलाइटिस के लिए, जो बच्चे तुतलाते हैं उनके लिए, थायराइड, पैराथायराइड रोग के लिए बहुत इफेक्टिव है। थैंक यू, धन्यवाद।